morning. Today we are having second lecture on topic solutions. So I would like to recap your yesterday session. So the solution is a homogeneous mixture of two or more substances, and the binary solutions are those which have two components, and one is called solute and one is called solvent. So it is very clear to you. And the standard solutions are those whose concentration is known, whose strength is known. There are two type of standard, primary standard and secondary standard solutions. There are various modes of expressing concentration of solutions. So yesterday we have taken these topics. These are mass percentage, volume percentage, mass by volume percentage, mole fraction, molarity, molality, normality, and ppm. So today we'll start from numericals on these concepts. So the first numericals is, if you have seen here, a 10% aqueous glucose has a density of 1.2 gram per centimeter cube. Calculate molarity, molality, and mole fraction of each components. I am repeating the question. A 10% aqueous glucose has a density of 1.2 gram per centimeter cube. Calculate molarity, molality, and mole fraction of each component. So first we'll try to solve question number one. So this is 10% aqueous glucose, means 10 gram of glucose, 10 gram of glucose is present in 100 gram of solution, and if you minus the mass of solute, then what will we get? Get 90%, 90 gram of water. Because solution is aqueous, so solvent is water. So you first find out the number of moles. So number of moles of glucose, this is n glucose. So what is the formula? W glucose by m glucose. So W is 10 gram. And molar mass of glucose formula is C6H12O6. So कैसे calculate करते हैं हम लोग? 12 × 6 = 72 plus 12 + 96. So it is 180. 180 gram per mole. So again unit concern. So 1 by 18, it is 0.055 mole. So this is moles of glucose. Now, n water. So it is WH2O by MH2O, molar mass of water. So it is 90 gram of water. And this is 18 gram per mole. So again, the unit is mole, 5. So, in the way to calculate molarity, mole fraction, and molarity, we first
you have to calculate the moles. So moles of glucose is 0.055 mole and moles of water is 5 mole. Now, chi glucose. So chi glucose, N glucose by N glucose plus N water. So N glucose is 0.055 and this is 0.055 plus 5.0. So this is your mole fraction of glucose. Now, how can you find out this chi water? So it is very simple. Yesterday we have learned the sum of mole fraction is always unity. So it is 1 minus this chi glucose. So we have calculated both mole fraction of glucose, mole fraction of water in this way. Now, I would like to calculate molality. Molality. What is the formula of molality? Molality is the number of moles of glucose by weight of solvent in kilogram. So number of moles of glucose na nikala tha hum logon ne 0.055 mole aur ye aapka kitna gram tha 90 gram aur aapko divide karna hoga kisse 1000 divide karenge to 1000 kahan aayega upar aa jayega to ye aapka ab kis mein convert ho gaya kilogram mein convert ho gaya to ye hamara मोल पर किलोग्राम आ गया तो इसको यदि मल्टीप्लाई करोगे 0.055 इनटू 1000 सो इट बिकम्स 55 एंड 90 सो यूनिट इज मोल पर किलोग्राम 55 बाय 90 मोल पर किलोग्राम मोलरिटी नाउ द मोलरिटी व्हाट इज मोलरिटी मोलरिटी इज number of moles of solute, this is glucose, and volume of solution in liter. Volume of solution. So in this question is, I am repeating the question, 10% aqueous glucose has a density of 1.2 gram per centimeter cube. Calculate molality and mole fraction of each component. So volume of solution is not given. So how can you calculate volume of the solution? So what is the formula of density? You know it is mass by volume. So yadi volume nikalna hai to kya karoge aap? Mass by density. मास क्या लेंगे आप 90 ग्राम लेंगे 100 ग्राम लेंगे 10 ग्राम लेंगे क्या लेंगे यहां देखिए वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन तो हमें मास भी चाहिए सॉल्यूशन का तो अब हम फिर इस पे आते हैं देखिए 10 ग्राम ग्लूकोज है 90 ग्राम हमारा सॉल्वेंट है इसका मतलब दोनों मिलकर ही तो सॉल्यूशन होगा सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट तो 10 प्लस 90 कितना आता है मास ऑफ सॉल्यूशन बच्चे मैं क्यों रिपीट कर रहा हूं इसको यहीं पर हमारे बच्चे गलती करते हैं 90 ग्राम जनरली ले लेते हैं कि ये सॉल्वेंट का मास है हमें सॉल्वेंट नहीं चाहिए हमें चाहिए सॉल्यूशन का वॉल्यूम तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है तो हमें यहां पर मास ऑफ सॉल्यूशन लेना पड़ेगा इसका मतलब हमारा मास कितना हो गया 100 ग्राम और डेंसिटी कितना दिया हुआ है 1.2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब तो देखिए ग्राम से ग्राम कैंसिल हो गया ये आ गया आपका 100 बाय 1.2 सेंटीमीटर के ये वॉल्यूम आ गया अब सिर्फ हमको किस में कन्वर्ट कर देना है
लीटर में कन्वर्ट करना है, बस हमारा प्रॉब्लम सॉल्व। 0.055 मोल डिवाइड बाय 100, ये ऊपर आ गया बेटा और ये भी ऊपर आने वाला है लीटर बनाने के लिए, तो ये अब लीटर भी बन गया तो मोल पर लीटर हो गई। अब ये कितना बन गया हमारा 55, यदि इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें इससे तो इनटू 1.2 बाय, सो यूनिट आ गया आपका मोल पर लीटर। सो इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट ऑल द थ्रीज, मोल फ्रैक्शन, मोलिलिटी एंड मॉलिटी। तो यहां पर ध्यान रखना बेटा, ये मास ऑफ द सॉल्यूशन लेना है, फिर कभी गलती आप नहीं करेंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि कैलकुलेट द परसेंटेज कंपोजिशन इन टर्म्स ऑफ मास ऑफ ए सॉल्यूशन ऑब्टेंड बाय मिक्सिंग 300 ग्राम ऑफ ए 25% एंड 400 ग्राम ऑफ ए 40% सॉल्यूशन बाय मास। सो कैलकुलेट द परसेंटेज कंपोजिशन इन टर्म्स ऑफ मास ऑफ ए सॉल्यूशन ऑब्टेंड बाय मिक्सिंग 300 ग्राम ऑफ ए 25% एंड 400 ग्राम ऑफ ए 40% सॉल्यूशन बाय मास। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या करना है, मास ऑफ सॉल्यूट निकालना है आपको। तो हमारा एक सॉल्यूशन है जो 300 ग्राम है और इसका 25% और 400 ग्राम है जिसका 40%। इसका मतलब हमें इस कंपोनेंट में कितने सॉल्यूट हैं, तो आप 300 इंटू 25 बाय 100, सो क्या आ रहा हमारा 75। इस केस में देखें तो 400 इंटू 40 बाय 100 इज 160, सो यहां से 75 ग्राम, यहां से 160 ग्राम, सो टोटल कितना बन रहा है हमारा, ये देखिए 235, और ये है टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन 700। और हम मास परसेंटेज निकालने का क्या फॉर्मूला था कि मास ऑफ सॉल्यूट, मास ऑफ सॉल्यूट बाय मास ऑफ सॉल्यूशन इंटू 100। तो देखिए मास ऑफ सॉल्यूट यहां आपने लिखा है, मास ऑफ सॉल्यूशन यहां है आपका, तो ये हमारा आंसर है। तो इस तरह से हम लोग मास परसेंट निकाल सकते हैं। क्या क्या किया, 300 ग्राम 25% था, तो इसका 25% से कितना हो गया 1 ग्राम, 100 में 25 है तो 300 में 75 हो गया, फिर 100 में 40 है तो 400 में 160 हो गया। दोनों जगह मास ऑफ सॉल्यूट हमने ऐड कर दिया और फॉर्मूला लगाया मास ऑफ सॉल्यूट बाय मास ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100। सो आई थिंक इट इज क्लियर। तीसरा क्वेश्चन जो हम करने वाले हैं, इसमें हम अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि बच्चे ये प्रॉब्लम नहीं कर पाते, प्रायः वो डाटा लगता है हमको कम दिया हुआ है या क्या, लेकिन नहीं कर पाते। तो इस क्वेश्चन को देखिए, 2m aqueous solution of NaNO3 has a density of 1.2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, कैलकुलेट मोल फ्रैक्शन ऑफ ईच कंपोनेंट। 2m aqueous solution, 2 capital M लिखा हुआ है, मतलब molar solution है, 2 molar aqueous solution of NaNO3 has a density of 1.2 ग्राम per centimeter cube. Calculate the molarity and mole fraction of each component.
So 2m means 2 mole of solute जो हमारे पास क्या है सोडियम नाइट्रेट इन 1 लीटर ऑफ सोल्यूशन, ये इसका मीनिंग हो गया, क्योंकि यही से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होगा कि 2m मीन्स 2 मोल ऑफ सॉल्यूट इन 1 लीटर ऑफ सोल्यूशन। अब देखो हमें जब मोलिलिटी निकालना होगा तो आप जानते हो क्या चाहिए हमको, वेट ऑफ सॉल्वेंट चाहिए, लेकिन अभी तो हमें कुछ पता ही नहीं है तो कैसे बढ़ेंगे हम लोग। ये तो आपको पता है नंबर ऑफ मोल्स, ये तो आपको पता है गिवन मास सॉल्यूट का लिया और वेट ऑफ सॉल्वेंट, ये हमने सॉल्वेंट को ट्रीट किया है किलो, ये देखिए तो ये तो आपको पता है, आप 2 मोल ले लेंगे। अब वेट ऑफ सॉल्वेंट चाहिए आपको मोलिलिटी के लिए, तो बेटा 1 लीटर में कितने मिलीलीटर या कितना सेंटीमीटर क्यूब होता है, तो आप जानते ही हैं कि 1 लीटर में 1000 सेंटीमीटर क्यूब होता है, तो इसका मतलब वॉल्यूम तो हो गया 1000 सेंटीमीटर की। डेंसिटी हमको गिवन है 1.2 ग्राम पर सेंटीमीटर की, तो क्या मास नहीं निकल जाएगा हमारा, तो मास किसका निकल रहा है, सॉल्यूशन का निकल रहा है, मास ऑफ सॉल्यूशन, क्योंकि आपने वॉल्यूम तो सॉल्यूशन का लिया था, तो वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, वॉल्यूम कितना था हमारा 1000 सेंटीमीटर क्यूब और ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, तो ये दोनों कैंसिल हो गए, क्या बच गया हमारा, ग्राम तो बच गया, सो 1200 ग्राम। देखिए ये हमारा आ गया मास ऑफ सॉल्यूशन। अब बेटे हमें क्या करना है, हमें पता करना है मास ऑफ सॉल्यूट, और सॉल्यूट का मास यदि माइनस कर लिया तो हमें मिल गया सॉल्वेंट का मास। सो अब देखो 1 मोल का मास कितना है आपका NaNO3 का, ये देखिए ये 23 हो गया, ये आपका 14 हो गया, ये 16 × 3 = 48, तो ये कितना रहा आपका 85 आ रहा है, ये देखिए 85 ग्राम पर मोल, तो 1 मोल नहीं है 2 मोल है, तो 2 से मल्टीप्लाई कर लो तो 170 ग्राम आ गया 2 मोल का। अब यही तो है मास सॉल्यूट का, माइनस कर लो भाई, अब देखो मास ऑफ सॉल्वेंट आ गए, क्यों बोल रहे हैं सॉल्वेंट, ये देखो बेटा ये सॉल्यूशन का मास है और ये सॉल्यूट का मास है जो आपने माइनस किया है, तो आपका बचेगा क्या, सॉल्वेंट ही तो बचेगा, तो कितना आ गया आपका 0.3 0.1, ये देखिए ये आ गया हमारा मास ऑफ सॉल्वेंट। सो आपके पास फॉर्मूला है कि नंबर ऑफ मोल्स सेम तो है, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ, 2 मोल है, और इसको किलोग्राम बना दो तो 1030 / 1000 ऊपर आ गया, सो 2000/1030, ये हो गया आपका मोल और नीचे हो गया किलो। ठीक इसी तरह से आप बैक भी कर सकते थे, यदि यहां पर मोलल सॉल्यूशन दिया जाता तो हमें वेट ऑफ सॉल्वेंट पता होता और फिर हम मास ऑफ सॉल्यूशन निकालते, फिर हम वॉल्यूम निकाल देते, तो हर हमेशा रिमेंबर इस चीज को करना है कि इसका मीनिंग क्या होता है, बस आप कभी गलती नहीं करेंगे, आराम से इस प्रॉब्लम को करेंगे। अब इसमें क्या बच गया आपका मोल फ्रैक्शन, चलिए मोल पता हो ही गया है तो मोल फ्रैक्शन भी निकल जाएगा।
मोल फ्रैक्शन। तो ऊपर में तो आपको रखना है सोडियम नाइट्रेट का मोल, नीचे दोनों का मोल। तो इसका मोल तो चेंज हुआ ही नहीं, दो मोल है, ये भी दो मोल है, और ये कितना मोल है, यही तो है आपका सॉल्वेंट ऑफ वाटर। तो 1030 और डिवाइड करना पड़ेगा आपको 18 से मोल बनाने के लिए। ये देखिए आगे आप वाटर निकालना हो इसमें से माइनस कर लीजिए। तो इस तरह से बेटे न्यूमेरिकल्स करेंगे, कोई डिफिकल्ट नहीं है और बड़े आराम से कर सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं, सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी, इस टर्म से आप फेमिलियर हैं सॉल्युबिलिटी से। सॉल्युबिलिटी क्या होता है कि सॉल्युबिलिटी इज, या सॉल्युबिलिटी में बी डिफाइंड एज इट इज द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट दैट कैन बी डिजॉल्व इन ए स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट एट गिवन टेम्परेचर एंड प्रेशर। फिर से देखिए, सॉल्युबिलिटी of a solute may be defined as it is the maximum amount of solute that can be dissolved in a given amount of solvent or a specified amount of solvent at given temperature and pressure। इसमें आप देखें कि दो चीज इसमें लगाया गया, temperature और pressure, और क्या क्या factors हो सकते हैं solubility के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि एवरी सॉल्यूट डज नॉट डिजॉल्व इन एवरी सॉल्वेंट। जैसे आपके घर के अंदर आप देखिए कि नमक है और वाटर में डालिए, इमीडिएट आपका घुल जाएगा। अभी हर एक घर में सैनिटाइजर पड़ा हुआ है, वो मोस्टली आइसोप्रोपाइल अल्कोहल होता है, तो आप जरा सा उसका कंपोनेंट लीजिए, उसमें डालिए NaCl, देखिए क्या घुल रहा है, वो नहीं घुल रहा। तो घुलने मिलने का क्या मतलब है, जैसे आप के लिए क्लास सिर्फ 12 के लिए अरेंज किया गया है, 11 के बच्चे को भी क्यों नहीं साथ में कर लिया हमने, 10 को क्यों नहीं कर लिया, क्योंकि उनकी मिक्सिंग नहीं हो पाई, उनका लाइक्स कुछ। कहने का मतलब कि जैसे हम बात करते हैं NaCl और वाटर, तो इन दोनों का जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ये करीब करीब इनसे मैच करता है, मतलब वो आयनिक कंपाउंड है और ये पोलर सॉल्वेंट है, तो इनमें एक आयन डाइपोल इंटरेक्शन होगा, घुलने में बहुत मदद कर देगा और ये तुरंत घुल जाएंगे। आप जानते हो यदि NaCl का मेल्टिंग पॉइंट की बात करोगे तो काफी ज्यादा, इसको सेपरेट करने के लिए ये लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिक्वायर्ड, लेकिन वाटर में ऐसी क्या शक्ति आ गई इतनी कि एकदम तुरंत उसके आयंस को ब्रेक कर दिया, मिल गए दो समान रूप से फोर्स वाले चीज आपस में मिल गए। लेकिन जब आपने सैनिटाइजर में डाला, इथेनॉल में डाला, या आपके घर में नेल पॉलिश जो रिमूवर एसीटोन यूज करते हैं उसमें डाल के देखो, नहीं घुलता है। तो दोनों में आप फर्क समझना करना पड़ेगा। तो क्या फर्क है कि एसीटोन एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट माना जाता, तो उसमें कोई ऑर्गेनिक सॉल्यूट ही घुलेगा। जैसे आप देखिए सल्फर, आप कितना भी कोशिश कर लो वाटर के अंदर नहीं घुलने वाला, लेकिन कार्बन डाइसल्फाइड लो, लगेगा तुरंत एकदम येलो सॉल्यूशन बनकर तैयार है। तो इसका मतलब उनकी लाइकिंग उसके साथ है। सो देयर इज अ जनरल सेइंग लाइक डिजॉल्व्स लाइक, सो ऑलवेज रिमेंबर एवरी सॉल्यूट डज नॉट डिजॉल्व इन एवरी सॉल्वेंट। सो फर्स्ट फैक्टर क्या बन गया हमारा, फर्स्ट फैक्टर इसमें बना नेचर ऑफ सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट।
हमने एक टर्मिनोलॉजी सीखा लाइक डिजॉल्व्स लाइक, ये किसके लिए यूज कर रहे हैं कि आयनिक कंपाउंड डिजॉल्व इन पोलर सॉल्वेंट लाइक वाटर और अमोनिया एंड आमार नॉन पोलर सॉल्वेंट डिजॉल्व इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट लाइक क्लोरोफॉर्म बेंजीन कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये सब बहुत अच्छा सॉल्वेंट माना जाता है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट। अब फैक्टर नंबर टू टेम्परेचर, जनरली हमारे दिमाग में क्या बैठा हुआ है हाउसहोल्ड गुड्स को देख करके कि टेम्परेचर यदि हम बढ़ाएंगे तो सॉल्युबिलिटी तो बढ़ जाएगी, जनरली होता है। जैसे अभी आप गर्मी का दिन आया, हम लोग सिकंजी वगैरह बनाएंगे तो देखते हैं कि शुगर बहुत जल्दी घुल रहा है, ग्लूकोज घुल रहा है, लेकिन जाड़े के दिन में कम घुल रहा है। तो हमारे मन में एक परसेप्शन क्या आ गया कि टेम्परेचर बढ़ाने से सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, नहीं। ऑलवेज रिमेंबर, देखिए बेटा ये सॉल्यूट है, ये सॉल्वेंट से मिला, आपने डाला सॉल्वेंट में और ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में गया तो क्या बना, सॉल्यूशन बना। और तो इस प्रोसेस को, फॉरवर्ड प्रोसेस को बोलते हैं डिजोल्यूशन। जैसे ही सॉल्यूशन में पार्टिकल्स, हमारे सॉल्यूट पार्टिकल्स जाते हैं और एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, तो वो हो सकता है कि क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस को, मतलब इस तरफ वो बैक आ सकते हैं, तो क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस इसको बोलते हैं। मतलब एक इक्विलिब्रियम आ गया बेटा डिजोल्यूशन और क्रिस्टलाइजेशन के बीच। और जानते हो उस इक्विलिब्रियम पर इस सॉल्यूशन का क्या नाम देंगे आप? आप इस सॉल्यूशन को कहोगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। क्यों बोलेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन? क्योंकि यदि आप ज्यादा अमाउंट सॉल्यूट डालेंगे तो जो सॉल्यूशन में आपने डाला हुआ है वो सॉल्यूट आपका क्रिस्टल बन जाएगा। तो इसका मतलब आप कितना भी डाल लीजिए अमाउंट तो उतना ही घुलेगा, वो पहले से जो सॉल्यूट पार्टिकल्स उसमें घुला हुआ है वो आपका क्रिस्टल बन जाएगा। तो व्हाट इज सैचुरेटेड सॉल्यूशन? सो सॉल्यूशन इन विच नो मोर अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कैन बी डिजॉल्व विदाउट अल्टरिंग द कंडीशंस लाइक टेम्परेचर एंड प्रेशर। यदि आप ये सब नहीं चेंज करेंगे तो आप नहीं घुला पाएंगे। अब बेटा इस जगह ये प्रोसेस डिजोल्यूशन प्रोसेस इज एक्सोथर्मिक और इंडोथर्मिक, आपको यह चेक करना पड़ेगा कि डेल्टा सॉल्यूशन एच, ये है इंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, इफ इट इज ग्रेटर देन जीरो, क्या बोलते हैं आप इसको, आपने थर्मोडायनामिक्स में पढ़ा है, इसको बोलते हैं प्रोसेस को इंडोथर्मिक, क्योंकि ये डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है। तो जनरली हमारे दिमाग में परसेप्शन आया कहां से था कि जैसे ग्लूकोज है, सुक्रोज है, ये सब जैसे ही डिजॉल्व होते हैं तो हमारा जो कंटेनर है वो थोड़ा सा ठंडा पड़ जाता है, तो हम क्या समझते हैं कि वो हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। तो हीट जब एब्जॉर्ब कर रहा है तो अब आप चलिए ली चार्टलियर प्रिंसिपल पर। ली चार्टलियर प्रिंसिपल क्या कहता है आपका कि कोई भी आप यदि इसमें चेंज करेंगे तो इंडो करता है। तो इसका मतलब कि यदि आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इंडोथर्मिक रिएक्शन के लिए आपने पढ़ा है कि रिएक्शन किधर जाएगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो ये इक्विलिब्रियम यदि फॉरवर्ड डायरेक्शन में गया इसका मतलब कुछ सॉल्यूट आपका और डिजॉल्व हो जाएगा। इसका मतलब आपने क्या पढ़ा कि यदि डेल्टा एच सॉल्यूशन इज ग्रेटर देन जीरो मींस द डिजोल्यूशन प्रोसेस इज एंडोथर्मिक विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर सॉल्युबिलिटी इंक्रीजेज। नाउ इफ डेल्टा सॉल्यूशन एच दिस इज नेगेटिव वैल्यू मींस एक्सोथर्मिक, तो इसको आप बोलेंगे इंडो और इसको बोलेंगे इसमें हीट रिलीज हो रहा है। जैसे लैब में आप देखो हम लोग H2SO4 बनाते हैं, एकदम लगता है जैसे कि वाटर बॉयल होना शुरू हो गया, यदि सावधानी ना रखें तो पूरा स्पिल होगा। ठीक इसी तरह से NaOH का क्रिस्टल डालो, NaOH का पूरा बीकर एकदम तप सा जाता है, बहुत ज्यादा हीट हो जाता है।
लेकिन अमोनियम क्लोराइड डाल के देखो पूरा टेस्ट ट्यूब ठंडा हो जाएगा। तो ये हमारे लैब में ही सारा चीज है और हम इसको देख भी सकते हैं डेमोन्स्ट्रेट करके। तो यहाँ पर जब एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगा और यदि आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो फिर ली चार्टलियर प्रिंसिपल क्या सजेस्ट करेगा कि इक्विलिब्रियम विल शिफ्ट इन बैकवर्ड डायरेक्शन। तो आपको आंख मूंद के नहीं कहना है विद इन टेम्परेचर। तो कैसे, जैसे आपको मैंने एक प्रॉब्लम आपसे पूछा कि इसमें एक सॉल्वेंट रखा हुआ है और एक सॉल्यूट बी इसमें डाल रहे हैं, डालने के बाद टेम्परेचर चेंज आया कि ये पूरा कंटेनर में टेम्परेचर लो हो गया। तो आप अब बताओ कि टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी या कम होगी? तो आपका आंसर आना चाहिए कहेंगे ठंडा हुआ, इसका मतलब प्रोसेस एंडोथर्मिक है, तो हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। इसी तरह यदि हम डालने से हीट रिलीज हो रहा है तो कहते हैं कि घटेगी। तो इस तरह से बहुत अच्छी तरह से अभी जो जैसे सर्सन रीजन क्वेश्चंस नया कॉन्सेप्ट आया है तो इस चरण कर सकते हैं और बना सकते हैं और आपसे सारा चीज इसमें पूछा जा सकता है। थर्ड चलते हैं, थर्ड कॉन्सेप्ट है प्रेशर का इफेक्ट क्या आएगा। क्या है? तो देखो कि यदि आपका कोई सॉल्यूट है, सॉल्वेंट लिक्विड स्टेट में है, तब आप बोलेंगे कि प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होने वाला। व्हाई? दिस बोथ स्टेट सॉलिड एंड लिक्विड्स आर अनकंप्रेसिबल अनइफेक्टेड। तो इसीलिए यहां पर इसका रोल नहीं होगा। लेकिन जब आप सॉलिबिलिटी ऑफ गैसेस की बात करेंगे तो निश्चित रूप से इसका रोल होगा, प्रेशर का रोल होगा। सो जनरली सॉल्युबिलिटी ऑफ ए गैस इन ए गिवन लिक्विड इंक्रीजेड विद इंक्रीज इन प्रेशर। जैसे आप देखो अभी अपने घर में सोडा वाटर की बोटल्स या आप जो कोल्ड ड्रिंक्स का बोटल लेते हैं तो उसको जैसे आप बेटा ओपन कर देते हो क्या होता है, बहुत सारा CO2 बाहर चला जाता है। इसका मतलब वो इंडस्ट्री वाले ने क्या किया था कि बहुत हाई प्रेशर पर बहुत ज्यादा CO2 डिजॉल्व कर दिया था, लेकिन जैसे आपने खोला 1 atmospheric प्रेशर हो गया। हमने ऐसा कुछ डिवाइस लगा के नहीं रखा कि प्रेशर और ज्यादा मेंटेन रहे तो बहुत सारा CO2 निकल। लेकिन जरा कंपैरिजन करना कि यदि आप चिल्ड कर दिया है, खोलने से पहले फ्रिज में ले गए तो कम CO2 निकल रहा। तो इसको हम लोग आगे एक्सप्लेन करेंगे। तो हमने सॉल्युबिलिटी के लिए 3 फैक्टर आपको डिस्कस किया, नेचर ऑफ सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, टेम्परेचर एंड थर्ड प्रेशर। तो प्रेशर किसके लिए है? गैस के लिए। सॉल्युबिलिटी ऑफ ए गैस इन ए लिक्विड। तो क्या बोला हमने कि सॉल्युबिलिटी ऑफ ए गैस इन ए लिक्विड इंक्रीजेस विथ इंक्रीजिंग टेम्परेचर। तो इसके लिए हेनरीज ने एक लॉ दिया जिससे हम इसको गवर्न करते हैं। क्या स्टेटमेंट होता है कि द सॉलिबिलिटी ऑफ ए गैस इन ए लिक्विड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रेशर ऑफ द गैस। तो
यदि हम स्टेट्स ऑफ मैटर में वहां पढ़े थे तो हमने क्या किया था कि m इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू p, बट इन दिस चैप्टर द डाल्टन्स गिव्स मॉडिफिकेशन एंड इफ यू चेंज द मोल फ्रैक्शन ऑफ द गैस इन द सॉल्यूशन एज ए मेजर ऑफ द सॉल्युबिलिटी सो p इज इक्वल टू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू काई, काई इज द मोल फ्रैक्शन एंड दिस इज द मेजर ऑफ द गैस ऑफ सॉल्युबिलिटी सो p इज इक्वल टू के एच काई, दिस के एच इज हेनरीज लॉ कॉन्स्टेंट, दिस के एच इज कॉल्ड हेनरीज लॉ कॉन्स्टेंट एंड इट इज ए फंक्शन ऑफ एंड नेचर ऑफ द गैस बिकॉज द वैल्यू ऑफ के एच डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द गैस सो यहां पर देखो बेटा प्रोडक्ट हो रहा है इसके साथ तो यदि आपका दो वैल्यू दिया जाए एक का के एच ज्यादा है एक का के एच कम है तो आप क्या बोलेंगे जैसे हम हीलियम का के एच होता है 144.7 किलोबार और ऑक्सीजन का अपना होता है 32.46 किलोबार तो ये देख करके आप बता सकते हैं ना कि कौन ज्यादा सॉल्युबल होगा तो देखो ये तो कांस्टेंट है अब मान लो ये कांस्टेंट है जैसे हमने 18 कांस्टेंट कर लिया इसको देखो यदि हमने लिखा 6 × 3 ये हमारे मोल फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है ये केएच को रिप्रेजेंट कर रहा है बहुत एक सिंपल मैथमेटिक्स से आपको समझाना चाह रहा हूं कि यदि ये बढ़ा जैसे देखिए ये 9 हो गया ये तो 2 बन गया क्योंकि ये तो कांस्टेंट ही है तो इसका मतलब ये जब बढ़ेगा तो ये कम होगा और ये तो कांस्टेंट है तो इसका मतलब है कि हीलियम इज लेस सॉल्युबल देन O2 एट गिवन टेम्परेचर क्यों टेम्परेचर की बात किया फिर मैंने बेटा टेम्परेचर बढ़ने से भी KH का वैल्यू जो है ये बढ़ जाता है ये वैल्यू हमने लिया था मैग्नीट्यूड 293 पर यदि इसी को हम 393 पर लें O2 का तो ये करीब करीब बढ़ के बेटा 46.8 किलो बार हो जाता है क्या हुआ अब देखिए फ्रिज की बात आ गई कि आपने फ्रिज में रखा टेम्परेचर कम किया तो इनकी वैल्यू कम हो गई केएच की और केएच की वैल्यू कम हो गई तो आपकी सॉल्युबिलिटी बढ़ गई तो इसीलिए आप जब खोले ठंडा करके खोला चिल्ड करके खोला तो बहुत कम CO2 का नुकसान हुआ आपने खूब इंजॉय किया जो इंडस्ट्री वाले ने CO2 डाला था उसका फायदा उठाया आपने लेकिन जैसे टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो देखिए केएच की वैल्यू क्या होगी बढ़ जाएगी तो काई आपका क्या होगा कम हो जाएगा तो इस तरह से हमने देखा कि केएच की वैल्यू टेम्परेचर पर भी और उसके नेचर पर भी गैस पे डिपेंड करता है तो यदि हायर टेम्परेचर होगा तो केएच की वैल्यू ज्यादा होगी सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी दैट्स व्हाई एक्वेटिक एनिमल आर मोर कंफर्टेबल इन कोल्ड वाटर रेदर देन इन वार्म वाटर्स देखो बेटा यहां से वो आ रहा है कॉन्सेप्ट कि कोल्ड वाटर में मछली क्यों कंफर्ट महसूस करता है देखिए उसका केएच का वैल्यू कम है ऑक्सीजन की सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी और वो ज्यादा खुश रहेगा तो इस तरह से हमने आज क्या क्या सीखा एक बार कंक्लूड कर लेते हैं बेटे कि आज हमने आपको मेनली न्यूमेरिकल्स कराया वो सारे कॉन्सेप्ट पर फिर हमने सॉल्युबिलिटी चेक किया कि सॉल्युबिलिटी होता क्या है क्या क्या फैक्टर्स होता है तो आपने देखा कि नेचर ऑफ सॉल्यूट नेचर ऑफ सॉल्वेंट टेम्परेचर और प्रेशर प्रेशर का बहुत ज्यादा इफेक्ट आपने नहीं देखा कि जब सॉल्यूट सॉलिड स्टेट में सॉल्वेंट लिक्विड स्टेट में है बिकॉज देज आर अनकम्प्रेसेबल आप इसको कंप्रेस नहीं कर सकते थे लेकिन सॉल्युबिलिटी ऑफ ए गैस इन ए लिक्विड आया तब आप देखिए कि बहुत ज्यादा प्रेशर का रोल हो रहा है और उस पर हमने सीखा क्या हेनरीज लॉ क्या था हेनरीज लॉ एक बार फिर आपको रिकॉल कराऊं कि द सॉल्युबिलिटी ऑफ ए गैस इन ए लिक्विड
is directly proportional to the pressure of the gas. Directly proportional to the pressure of the gas. So P is equal to KH. KH is Henry's law constant, and it is depends upon the nature of the gas and temperature too. तो ये सारा चीज हमने सीखा. हम लेक्चर थर्ड में डील करेंगे एप्लीकेशन ऑफ हेनरीज लॉ, रॉड्स लॉ, वेपर प्रेशर, टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन में आइडियल सॉल्यूशन एंड नॉन आइडियल सॉल्यूशन. जहां तक मुझे लग रहा है कि हो जाएगा. थैंक्स. हैव ए नाइस डे.